हेलो एवरीवन, आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। सो आज मैं बरपेटा जा रहा हूँ, मेरा होम टाउन है। वहाँ पे कुछ काम से जा रहा हूँ, मम्मी को लेके जा रहा हूँ, बैंक में जा रहा हूँ एक्चुअली। और मेरा होम टाउन कैसा है आज उतना टाइम नहीं होगा, फिर भी हम दिखाने की कोशिश करेंगे।